जय हिंद दोस्तों, अभी हम बतलाने जा रहे हैं आप लोग को जो बरसात के मौसम में जो है बहुत सारी जो बुखारी होती रहती है, सर्दी खांसी ये सारी चीज़ें होती रहती है। तो उसको हम जो है कैसे कंट्रोल करेंगे। तो बस सर भारी रहते रहता है, मन विषय रहता है, उसको हमको करना कुछ नहीं है। उससे सिर्फ हमें जो है के ऊपर काम करना है। इसके लिए बस सिंपल सा आप लोग जो है अभ्यास बदलाते हैं। उसके लिए करना क्या होता है, दोनों हाथ जो सामने करेंगे, सांस अंदर लिए, सांस बाहर, फिर अंदर, ऐसे, फिर एक बार और ऊपर, सांस, ऐसे अभ्यास से जो है बुखार, सर्दी, खांसी, सर में भारीपन, बरसात से आए हुए प्रॉब्लम सभी ठीक हो जाएंगे। तो खुद भी करें और दूसरों को भी बताएं। जय हिंद।